डॉन का इंतजार तो 11 मुल्कों की पुलिस कर रही है, लेकिन एक बात समझ लो, डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उस्मान गोट फार्म। कुर्बानी का माल आया हुआ है आज माशाल्लाह। आप देख सकते हैं बकरे, सिरोही और एक मेवाती बकरा है, 2 जवारी बकरे आपको आगे वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। एक बकरा अल्हम्दुलिल्लाह काला बकरा सोल्ड आउट हो गया है। और मेरा लोकेशन सोलापुर में, कोंडा नगर अक्कलकोट रोड में ये मेरे फार्म का एड्रेस है। आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करें, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। और माशाल्लाह ये बकरे ट्रांसपोर्ट नहीं करेंगे, ये खाली सोलापुर वाले भाई के लिए वीडियो है। सोलापुर में जो भी ये कुर्बानी के बकरे ख़रीदना चाहता है, लेके बिकाना भी चाहता है, तो ये बकरे अच्छे हैं माशाल्लाह। कम प्राइस में बकरे कल परसों में भी हम बकरे लाने वाले हैं। आप जल्द से जल्द कांटेक्ट करें, आपको होलसेल रेट में भी मिल जाएगा। 15,000 14,000 रुपये से स्टार्ट है अपने पास बकरे। और सोजत के उन बकरे भी पालने के लिए अवेलेबल है अपने पास माशाल्लाह। बकरा अंडूल खस्सी दोनों भी है अपने पास बकरे। स्क्रीन पे नंबर है, जल्द से जल्द कांटेक्ट करें। और आने वाले वीडियो को भी लाइक और सब्सक्राइब करें, और हमारे चैनल को भी ज़रा सपोर्ट करें। और वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। अल्लाह हाफिज़।